हे गाइस, गुड मॉर्निंग। तो आज मैं लेमन और लूसा का केज चेक करने गया सुबह सुबह। तो देखिए, मुझे लेमन ने अपना केज तो देखने नहीं दिया और मुझे बगल वाले केज से खुशखबरी मिल गई। और देखिए गाइस, हमारे बजीज ने फिर से एग ले करना स्टार्ट कर दिया। ये इसका दूसरा क्लच है। पहला क्लच में 3 बेबीज़ हुए थे, अब देखते हैं कितने बेबीज़ होते हैं। और फिर जब लेमन अंदर चली गई तो फिर मैं इनका केज चेक करने गया। ये फिर से एग ले करने की तैयारी कर रहे हैं गाइस। पहला बार जितना एग हुआ था सारा अनफर्टिलाइज था। इस बार देखते हैं कि क्या रिजल्ट होता है और आगे क्या होने वाला है वो मुझे भी नहीं पता है, आप लोगों को भी नहीं पता है। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो ब्लॉग पे। टेक केयर, लव यू एंड बाय बाय।